Hello students, welcome to KVSRO online classes. Today I am going to start a topic, control and coordination. Students, let's know about the meaning of control and coordination. What is the meaning of control and coordination? Students, just see here, systematic working of various organs of an organism. As you know, we are multicellular organism. How our body is made up of? It is made up of various organs, and these organs work together for the survival of our body. So coordination means making different organs or things work together for a goal or for a effect. And what about control? It means influence or authority. Let's know more about the coordination. Observe here, student. Who is he? You know him. He is cricketer. And what he is doing? He is trying to catch this ball, student. And for this, how many organs are involved? Just see here. First, with the help of his eyes, he tried to observe the ball, and with the help of his hands, he tried to catch this ball, and legs are also involved in this activity. So how, student, he will catch this ball? With the help of the coordination of eyes, muscles of hands and muscles of legs. So all three organs, they coordinate to catch the balls. I hope I make you clear, student, about the coordination. Coordination means these three organs working together to catch this ball. And who control all these activities, students? Who control? Brain is control. So this is the control and coordination. By coordination of these three organs, with the help of eyes, he will able to see this ball. With the help of muscles of the hands, he will try to catch the ball. And with the help of legs, he manage himself to catch it. So by coordinating all these three organs, he will able to catch this ball. So this is the coordination, students. And how they control all these things? With the help of brain. As you know, students, brain control all such type of activities. So I hope you have learned the meaning of control and coordination. See second picture, students. In this picture, you have, I think you observe it, ki the man is आउट ऑफ हिज होम, है ना? ये एकदम सनी डे है. उस डे पर द मैन इज स्टैंडिंग हियर. तो आंखें उसकी क्या हो रही हैं? बंद हो रही हैं. मतलब जो साइज ऑफ प्यूपिल है वो क्या होगा? श्रिंक हो जाएगा. हाउ इट इज हैपन, स्टूडेंट्स? इट्स ऑल्सो अ कोऑर्डिनेशन. किसका कोऑर्डिनेशन होगा इसमें? मसल्स ऑफ आईज. जो आईरिस की मसल्स होंगी वो कोऑर्डिनेट करेंगी, एंड द इंस्ट्रक्शन गिवन बाय द ब्रेन. और ये सारे कोऑर्डिनेशन के बाद ही जब हम या कोई भी सनी मॉर्निंग में जाता है, सनी डेज में जाता है बाहर, तो आईज का ये रिएक्शन होता है. तो दिस इज ऑल्सो द कोऑर्डिनेशन ऑफ द एक्टिविटी. सी हियर, स्टूडेंट, आवर बॉडी हैज सच टाइप ऑफ वेरियस ऑर्गन्स. Eyes, heart, ears, teeth, lungs, spines, livers, intestine, bladder, so many organs. Huh? And all these organs working together for the various activities. And all these activities is regulated by the brain. There are various organs in our body which works together for the survival of an organism. It is regulated by the brain. And students, these organs produce a proper response also to the stimuli. Now, student, let's know about the stimulus. Observe here, students.
कभी भी कोई इंसेक्ट हमें बाइट करता है तो सडन दिस टाइप ऑफ रिएक्शन मोस्ट ऑफ द टाइम यू शो इजंट इट. तो दीज आर द एक्सटर्नल फैक्टर्स, रिएक्शन गिवन बाय एन ऑर्गेनिज्म टू एन एक्सटर्नल फैक्टर्स. कोई भी एक्सटर्नल फैक्टर्स हो जाते हैं, जैसे लाइट, आपने प्रीवियस स्लाइड में देखा जैसे हम लाइट में जाते हैं हमारी आईज का क्या रिएक्शन होता है, तो इट्स अ रिस्पॉन्स टू द एक्सटर्नल फैक्टर्स. हीट, सडन यदि हम किसी भी हॉट आइटम्स को टच करें, पैन को टच करें, तो व्हाट रिएक्शन, हमारी बॉडी का रिएक्शन क्या होगा, हम झट से अपना हाथ हटाते हैं. सेम वे कोल्ड के लिए भी हमारा ऐसा ही रिस्पॉन्स रहता है. साउंड, कोई भी हाई पिच का साउंड हम सुनते हैं, जस्ट हम अपने कानों को बंद करने की कोशिश करते हैं. स्मेल, टेस्ट, तो दीज आर द वेरियस फैक्टर्स, और इन फैक्टर्स के लिए हमारी, दीज आर द स्टिमुलाई, और इन सारे स्टिमुलाइज के लिए हमारी बॉडी रिस्पॉन्स देती है. तो दीज आर द स्टिमुलाई स्टूडेंट्स. नाउ फॉर द कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन ऑफ नॉर्मल वर्किंग बॉडी टू सिस्टम हैव बीन डेवलप्ड इन मल्टी सेलुलर ऑर्गन्स. फर्स्ट इज नर्वस सिस्टम. जैसे मैंने आपको अभी एग्जाम्पल में दिया कि कोई भी एक्टिविटीज है, आपने प्रीवियस स्लाइड में ऑब्जर्व किया द क्रिकेटर वॉज ट्राई टू कैच द बॉल, तो वो किसके कंट्रोल में थी सारी वर्किंग, ब्रेन के कंट्रोल में थी. इन द सेम वे देर आर वेरियस एक्टिविटीज विच आर कंट्रोल्ड बाय द नर्वस सिस्टम इन अवर बॉडी एंड सम एक्टिविटीज आर कंट्रोल्ड अंडर द एंडोक्राइन सिस्टम आर हार्मोन सिस्टम. इन प्रीवियस क्लास यू हैव लर्न्ड अबाउट द हार्मोन सिस्टम्स. तो हमारी बॉडी में जो है वो कंट्रोल कितने तरीके का होता है, या तो हार्मोनल कंट्रोल होगा या तो फिर नर्वस कंट्रोल. नर्वस कोऑर्डिनेशन हाउ इट इज पॉसिबल स्टूडेंट, इट इज डन बाय द नर्वस सिस्टम, व्हाइल द हार्मोनल कोऑर्डिनेशन कंट्रोल्ड बाय द एंडोक्राइन सिस्टम. हमारी बॉडी में बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स होती हैं और उनके थ्रू हार्मोन सिक्रीट होते हैं और वो हार्मोनल कंट्रोल. अब नर्वस कोऑर्डिनेशन में कौन से कंट्रोल आते हैं, लाइक वॉकिंग, रीडिंग, लुकिंग, इनवॉलेंट्री एंड वॉलेंट्री एक्शंस. वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री एक्शन इन प्रीवियस क्लास यू हैव लर्न अबाउट दीज एक्शन, लाइक डाइजेशन यू हैव कंट्रोल ओवर इट, नहीं ना, उस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है. तो सच टाइप ऑफ इनवॉलेंट्री एक्शन, या फिर वॉकिंग, रीडिंग, राइटिंग, दीज आर द वॉलेंट्री एक्शन, यू हैव कंट्रोल. बट इन सभी का कंट्रोल किस पर होता है, नर्वस कंट्रोल के अंतर्गत आती है. अब यदि हम बात करें, इफ वी टॉक अबाउट द हार्मोनल कोऑर्डिनेशन, तो ये कौन सी एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है स्टूडेंट, लाइक ग्रोथ लेवल ऑफ ग्लूकोज, कंट्रोलिंग ब्लड कंसंट्रेशन, सच टाइप ऑफ एक्टिविटीज आर कंट्रोल्ड बाय द हार्मोनल सिस्टम. नाउ वी विल लर्न अबाउट द कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन इन लिविंग ऑर्गेनिज्म, इट मींस इन प्लांट एंड इन एनिमल्स. इफ वी टॉक अबाउट द प्लांट्स, तो देयर इज नो नर्वस कंट्रोल, so all activities are controlled by the chemical hormones. And if we talk about animals, so there are two systems are working for the controlling and coordination. First is both are working simultaneously, साथ में होती है chemical coordination, chemical hormones के through coordination, and electric signals are nerves के through. Now if we talk about the chemical hormones, masses and relatively slow to the concerned organs. But if we talk about nerves, masses is sent faster to the organs from the brain. जैसे आपके सामने किसी ने आपने किसी hot things पर अपना हाथ रखा, तो आप बहुत जल्दी से वहां से वो हाथ अपना हटा लेंगे. तो ये activity कैसे होती है, ये बहुत fast होती है. तो all things are done through the nerves control. ये nerves के through होती है. अब इनके डिसएडवांटेजेस क्या है, ग्रोथ कैन कंट्रोल बाय हार्मोन्स बट नर्व सिग्नल के थ्रू ग्रोथ का कंट्रोल हम नहीं कर सकते, एंड ग्रोथ कैन नॉट कंट्रोल बाय द नर्व्स. नाउ स्टूडेंट लेट्स लर्न अबाउट द नर्वस सिस्टम. इट रेगुलेट एंड इंटीग्रेट द एक्टिविटी ऑफ वेरियस पार्ट ऑफ अवर बॉडी. Observe here, there are some involuntary reaction activities and some are voluntary activities.
all type of activities are controlled by the nervous system. हमारी इनवॉलेंट्री एक्टिविटीज जिस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता है और जो वॉलेंट्री एक्टिविटीज, सारी एक्टिविटीज किसके कंट्रोल में रहती है स्टूडेंट्स? नर्वस सिस्टम. एंड हाउ इट वर्क्स स्टूडेंट्स? इट्स हैज वन फंक्शनल यूनिट. एंड व्हाट इज स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट? इट्स न्यूरॉन. नाउ लेट्स लर्न अबाउट द न्यूरॉन. स्टूडेंट सी दिस पिक्चर. इट्स अ न्यूरॉन. इट्स अ फंक्शनल यूनिट ऑफ नर्वस सिस्टम. In human beings, there are 10 billion neurons forming nervous system. And what they work, how they work, they allow the brain to communicate with the rest of the body. If we see its structure, here there is a cell body and there are branches emerges from this cell body. These are known as dendrites. As you know, student, each cell has one nucleus. In the same way, the neuron cell also has a nucleus and this part is known as axon. So, let's learn how to draw the picture of neurons because it is very important for exam point of view students. So, hum isko draw karna bhi seekhte hain. Now student, let's know how to draw the picture of neuron. उसके लिए हम क्या करेंगे? फर्स्ट वी विल ड्रॉ सी लाइक स्ट्रक्चर. इन दिस वे यू कैन इजीली ड्रॉ द पिक्चर ऑफ न्यूरॉन. दिस इज द न्यूक्लियस एंड दीज आर एक्सॉन. And these are nerve endings. Here, branches like structure leveling is more important, students. We will level it also. Now, it's a nucleus, as you know. Each cell has nucleus. And these branches like structure, it is known as dendrites. This is known as axon. And this one is nerve endings. This is known as student cell body. This portion from this to this, this is known as cell body. It is very easy to draw, students, and I hope now you are able to draw the picture of nerve. As you know, it's a functional unit of nervous system and through these nerves द रिसेप्टर ऑर्गन्स, जो भी रिसेप्टर्स होते हैं, दे रिसीव द मैसेजेस एंड दे कन्वे थ्रू दीज नर्व्स टू द ब्रेन एंड देन द ब्रेन कन्वे अगेन द मैसेज द सेकेंड टाइप ऑफ नर्व्स विच इज नोन एज मोटर नर्व्स एंड विद द हेल्प ऑफ मोटर नर्व्स द ब्रेन गिव द इंस्ट्रक्शंस टू द मसल्स. Now students, let's know how do nerves conduct impulses. So for this, we will draw a two nerves. Now students, let's know how the nerves इम्पल्सिस कंडक्ट. कैसे नर्व्स जो हैं वो मैसेजेस को कन्वे करती हैं या मैसेजेस जो हैं हमारे रिसेप्टर्स के थ्रू
कैसे ब्रेन तक कन्वे होता है, नर्व्स मैसेजेस को कैसे लेके जाती हैं ब्रेन तक। तो इसके लिए हम देखते हैं, फर्स्ट वी विल ड्रॉ अ नर्व। सपोज दिस इज अ नर्व एंड दिस इज द नर्व एंडिंग एंड दीज आर द डेंड्राइट्स स्टूडेंट्स एज आई टोल्ड यू। नाउ वी विल ड्रॉ अ सेकेंड नर्व। मैंने दो कलर इसलिए लिया है, इन दिस वे यू आर एबल टू अंडरस्टूड देयर आर टू नर्व्स। सेम स्ट्रक्चर दे ऑल्सो हैव। नाउ स्टूडेंट देयर इज अ गैप, रिमेंबर। नाउ फर्स्ट वी विल लेबल इट, एज यू नो दीज आर dendrites, this one is axon, these are nerve ending. Now suppose there is a message. Who received the message? Message received by our sense organs. Suppose a message received by skin, so our skin act as a sense organ, it has many receptors. अब जो receptors हैं वो signals को convey करते हैं, तो first this signal is conveyed as a chemical signals. किसके form में रहता है? Chemical signals के form में, chemicals के form में वो signals रहते हैं and these chemicals are received by dendrites. किसने उनको रिसीव किया? उनको रिसीव किया डेंड्राइट्स ने। जैसे ही ये केमिकल्स डेंड्राइट्स में जाते हैं, डेंड्राइट्स के बाद ये केमिकल्स कहां जाएंगे? सेल बॉडी, दिस इज अ सेल बॉडी। अब इन केमिकल्स को सेल बॉडी ने रिसीव किया एंड आफ्टर दैट इट कन्वर्टेड इनटू इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स। किस सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया? इलेक्ट्रिक सिग्नल्स के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। अब ये इलेक्ट्रिक सिग्नल्स इस एक्सॉन के थ्रू फास्ट मूव करते हैं और ये कहां पहुंच गए? नर्व एंडिंग। अब यहां पर देख रहे हैं स्टूडेंट्स कि देयर इज अ ब्रेक। व्हाट वी कॉल दिस ब्रेक? दिस ब्रेक इज नोन एज साइनैप्स। इस ब्रेक को हम क्या कहते हैं? साइनैप्स। साइनैप्स स्टूडेंट्स एज यू नो कोई भी सिग्नल आगे कन्वे कैसे होगा? इफ सर्किट इज कंप्लीटेड। पर यहां पर तो आपको सर्किट कैसा दिख रहा है? ब्रेक दिख रहा है। मीन्स इलेक्ट्रिक सिग्नल्स जो है वो आगे कन्वे नहीं हो सकते, तो देन व्हाट विल हैपन हियर? जैसे ही इलेक्ट्रिक सिग्नल्स पहुंचते हैं, अगेन दे कन्वर्टेड इन टू केमिकल सिग्नल। यहाँ पे वापस से ये किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे? केमिकल सिग्नल्स। And as you know students, chemical signals is received by dendrites. Again dendrites क्या करेंगे? उन chemical signals को receive कर लेंगे and then the chemical signal transmit to cell body and cell body what will do? What the cell body again convert into electric signal. ये फिर उसको किसमें convert होगी? कर देगी electric signal and electric signal move through the axon and reach at the nerve ending. Again nerve ending what they will do? They will again convert the electric signal to chemical signals and chemical signal again received by dendrites. In this way the messages convey from one nerve to another nerve and at the last it reaches to the brain. I hope students now you are able how the nerve impulse convey the messages, how the nerve impulse process has done.
I hope students you have learned about it. Now again we will revise and recall this process with the help of given slide. Now students, observe again conduction of nerve impulse. As I told you, sense organs has receptors for different stimuli. Receptors secrete chemicals and it received by dendrites. Who received these chemical signals? As I told you students, dendrites. And then dendrites transmit these chemical signal to cell body. Kahan jayenge ye? Cell body mein. And what the cell body do? The cell body convert chemical signals to electrical signals and transmit to the nerve ending. Through the axon, the electric signals transmit to the nerve ending, and then the nerve ending again convert these electric signals to chemical signal, and who will receive it? Dendrites will. And in this way the masses convey to the from sensory organs to the brain. I hope students now you are able to know the conduction of nerve impulse. Observe here students, dekhiye yahan par so many nerves you have seen here, and all nerves convey the masses. ये देखिए यहाँ पर आप एक एक देखेंगे तो उसमें आपको ये चीज ऑब्जर्व कर सकते हैं कि किस तरीके से जो सिग्नल्स हैं वो एक नर्व से दूसरे नर्व पे जाते हुए दे रीच टू द ब्रेन. नाउ हाउ द रिस्पॉन्स और हाउ द इंस्ट्रक्शंस गिवन बाय द ब्रेन, लेट्स ऑब्जर्व. Observe here students. Now the brain with the help of motor nerves. Instruction given by the brain to the motor nerves, and the nerves given the instruction to the muscles, and then the muscles act, comes in a action. तो इस तरीके से जो messages हैं वो हमारे sensory receptors से कहां जाते हैं? They go to the brain and ब्रेन में कोडिंग होती है स्टूडेंट्स. ब्रेन हैज कोडेड. सपोज इफ यू ऑब्जर्व दिस पेन, अब ये चीज आपको शुरू से बताई गई है व्हाट इज दिस स्टूडेंट्स, पेन. तो ये ब्रेन में कोडिंग है. तो एज यू सी दैट टाइप ऑफ ऑब्जेक्ट, हमारे ब्रेन से हमें क्या इंस्ट्रक्शन मिलेगा जो ऑलरेडी कोडिंग है कि इट्स अ पेन. इसी तरीके से मान लीजिए अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्ट का टच फील होता है, कोई हॉट ऑब्जेक्ट है या फिर कोई इंसेक्ट आपको बाइट करता है, तो हु फील दिस सेंसेशन? स्किन. स्किन क्या कर रही है? उस जो स्टिमुलाई है उसको रिसीव कर रही है. एंड देन द स्किन हैज सो मेनी रिसेप्टर्स. अब वो रिसेप्टर्स क्या करेंगे? दे रिसेप्टर्स मैसेजेस को कहां कन्वे करेंगे? डेंड्राइट्स में कन्वे करेंगे. तो डेंड्राइट्स क्या करेगा? डेंड्राइट्स उस मैसेजेस को केमिकल सिग्नल के फॉर्म में, जो मैसेज है उस मैसेज को इलेक्ट्रिक सिग्नल के फॉर्म में कन्वर्ट करके नर्व एंडिंग तक पहुंचाएगा. अगेन जो नर्व एंडिंग है वो क्या करेगी? नर्व एंडिंग अगेन कन्वर्ट दिस इलेक्ट्रिक सिग्नल टू केमिकल सिग्नल्स. और इस तरीके से जो मैसेजेस है वो सेंसरी नर्व्स के थ्रू, ये कौन सी नर्व्स जो मैसेजेस लेके जाती है? दीज आर नोन एज सेंसरी नर्व. सेंसरी नर्व्स उन मैसेजेस को लेके जाएंगी, फिर ब्रेन हमें इंस्ट्रक्ट करता है कि आपको वहां से हटना है या आपको उस फीलिंग से दूर होना है, वो आपके लिए हार्मफुल हो रहा है. तो द ब्रेन गिव द इंस्ट्रक्शन टू द मोटर नर्व, और फिर मोटर नर्व जो है मसल्स को इंस्ट्रक्शन देता है, एंड देन मसल्स जो है वो रिएक्ट करती है. आई होप स्टूडेंट्स नाउ यू आर एबल टू लर्न अबाउट द nerves impulse conduction and the working of nerves. Here ek aur example hai. With the help of this example you can learn about the nerve conduction. Suppose there is a stimulus, a cold drink rakha hua hai, and this is the receptor. Our eyes also has a sense organs, see. Then the receptor convey the message to the brain. ये जो यहां पर
इस सेंस ऑर्गन्स में जो सेंसरी न्यूरॉन्स होंगे दे कन्वे द मैसेज टू द ब्रेन. नाउ अब ब्रेन हमें क्या इंस्ट्रक्ट करेगा, दैट्स द कोल्ड ड्रिंक. इफ यू लाइक टू ड्रिंक यू विल टेक. देन द ब्रेन कन्वे द मैसेज विद द हेल्प ऑफ मोटर नर्व्स. ये देखिए यहाँ पे मोटर नर्व्स आए हैं एंड इसने किसको मैसेज कन्वे किया, हमारे मसल्स हैंड मसल्स को कन्वे किया. एंड द हैंड मसल्स कम इन एक्शन एंड इट विल टेक दिस कोल्ड ड्रिंक. नाउ स्टूडेंट्स नेक्स्ट वी विल लर्न अबाउट द टाइप्स ऑफ न्यूरॉन्स आर टाइप्स ऑफ नर्व सेल्स. हाउ मेनी टाइप्स ऑफ नर्व सेल्स वी हैव, सेंसरी नर्व्स एंड मोटर नर्व्स. सेंसरी नर्व्स इट्स नोन एज एफरेंट नर्व्स एंड द मोटर नर्व्स इट्स नोन एज एफरेंट नर्व्स ऑल्सो. एंड इफ यू टॉक अबाउट देयर फंक्शंस, सो एज आई टोल्ड यू सेंसरी नर्व्स कैरी इंपल्सेस फ्रॉम सेंसरी रिसेप्टर्स. एंड वेयर आर द सेंसरी रिसेप्टर्स आर प्रेजेंट स्टूडेंट्स, दे आर प्रेजेंट इन सेंसरी ऑर्गन्स एंड दे कैरी द इंपल्सेस फ्रॉम सेंसरी रिसेप्टर्स टुवर्ड्स द ब्रेन. कहां लेके जाती है ये मैसेजेस को, ब्रेन तक. देन इफ वी टॉक अबाउट मोटर नर्व्स दे कैरी इंपल्सेस अवे फ्रॉम द ब्रेन और कहां लेके जाती है, टू द मसल्स एंड द ग्लैंड्स ऑल्सो. नाउ स्टूडेंट्स लेट्स नो अबाउट अवर नर्वस सिस्टम. फर्स्ट वी विल नो अवर नर्वस सिस्टम इज क्लासिफाइड इंटू थ्री पार्ट्स. फर्स्ट इज CNS, इट मीन्स सेंट्रल नर्वस सिस्टम. सेकेंड वन इज PNS आर पेरीफेरल नर्वस सिस्टम एंड थर्ड वन इज ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम. वन बाई वन वी विल डिस्कस अबाउट इट. फर्स्ट वी विल लर्न इट्स आउटलाइंस. लाइक इफ वी टॉक अबाउट सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड. इफ वी टॉक अबाउट ब्रेन, ब्रेन ऑल्सो हैज थ्री पार्ट्स, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन एंड हाइंड ब्रेन. एंड पेरीफेरल नर्वस सिस्टम इट इज डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स, इट मेड अप ऑफ नर्व्स, ये नर्व से बना हुआ होता है, क्रेनियल नर्व्स एंड स्पाइनल नर्व्स. एंड ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम इट हैज टू पार्ट्स, सिंपथेटिक नर्वस सिस्टम एंड पैरासिम्पथेटिक. सो वन बाय वन वी विल डिस्कस अबाउट द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ अवर नर्वस सिस्टम. नाउ स्टूडेंट्स लेट्स नो मोर अबाउट द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. ऑब्जर्व हियर, एज आई टोल्ड यू सेंट्रल नर्वस सिस्टम इट इज डिवाइडेड इंटू ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड. ऑब्जर्व हियर स्टूडेंट्स इट्स अ ब्रेन एंड दिस वन इज स्पाइनल कॉर्ड. Where it is, if you touch your backside, you observe a vertebral column. In vertebral column, there is a, inside the vertebral column, there is a spinal cord. As you know, brain is a most complicated and highly developed organ in our body. And it is enclosed in a bony structure. Here observe here students. इट्स अ बोनी स्ट्रक्चर, वॉट वी कॉल इट स्कल ना. और इस बोनी स्ट्रक्चर में जो ये पैक है इट्स नोन एज क्रैनियम. वॉट इज दिस, इट्स अ क्रैनियम. क्रैनियम प्रोटेक्ट द ब्रेन फ्रॉम एक्सटर्नल शॉक्स एंड इंजरीज. बिकॉज स्टूडेंट्स ब्रेन इज अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड एंड ब्रेन कंट्रोल ऑल टाइप ऑफ एक्टिविटीज. जितनी भी हमारी बॉडी की एक्टिविटीज है, वॉलेंट्री एक्टिविटीज हो या इनवॉलेंट्री, इफ समवन हिट योर ब्रेन, तो अगर ब्रेन में छोटा मोटा डैमेज भी आएगा तो इट इज वेरी हार्मफुल टू यू. दैट्स व्हाई द ब्रेन इज प्रोटेक्टेड इन क्रेनियम. एंड क्रेनियम क्या करता है, जितने भी इट्स वर्क एज अ शॉक एब्जॉर्बर. एक्चुअली इसमें क्या होता है, इट हैज थ्री लेयर्स ऑल्सो. यहां पर थ्री लेयर्स होती हैं एंड बिटवीन दीज थ्री लेयर्स वन फ्लूड इज ऑल्सो प्रेजेंट, दैट इज नोन एज सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूड. वो जो सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूड होगा स्टूडेंट्स, इट एक्ट एज अ शॉक एब्जॉर्बर. वो जो भी शॉक्स आते हैं उसको एब्सॉर्ब करता है. इन दिस वे इट प्रोटेक्ट अवर ब्रेन फ्रॉम
external injuries. Observe here students, it's a picture of brain. और ये brain में आप देख रहे हैं it's covered in a cranium. ये आपको skull दिख रहा है और ये जो bony structure है it's known as cranium. और ये हमारा जो brain है ये टू हेमिस्फीयर में बटा हुआ दिख रहा है, इसलिए आपको ये दो कलर्स दिख रहे हैं. ये ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स हैं. फर्दर वी विल स्टडी अबाउट इट्स डिफरेंट पार्ट्स. आई होप स्टूडेंट्स यू नाउ एबल टू नो द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेन. नाउ इफ वी सी अवर ब्रेन here, brain is divided into forebrain, midbrain and hindbrain. Forebrain, the main part of forebrain is it's a pinkish part जो दिख रहा है students, it's a forebrain. और आप देख रहे हैं जो forebrain है ये brain का two third parts. Student, आप observe करिए, suppose it's our brain. As I told you students, brain is divided into two hemisphere. Na? Brain has two hemisphere. So now we will talk about, अब हम अपने brain के structure को हम कैसे पढ़ेंगे? Like this. ये जो structure दिख रहा है, ये आपके brain का ये structure दिख रहा है. Now observe here. तो इसमें जो ये pink वाला part है, it's our forebrain. ये कौन सा part है students? It's a forebrain. And the greenish part is midbrain and last part is hindbrain. The forebrain is a main thinking part, students. Now, in next video, we will learn more about the structure of brain. Okay, thank you, students.